हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। आज की इस वीडियो के अंदर हम जिस मॉडल को अनबॉक्स करने जा रहे हैं वो Realme का 55 मॉडल है। तो मॉडल ग्रीन कलर के अंदर हमारे पास है। ये Realme सीरीज़ का एक टॉप क्लास मॉडल है। मार्केटिंग के अंदर इसकी अच्छी डिमांड है। PUBG वगैरह सपोर्टेड मॉडल है। PUBG इसके ऊपर आप चला सकते हो। इसके अलावा दूसरे कई मुख्तलिफ फ़ीचर्स हैं। तो कई एप्लीकेशंस हैं जो इसके ऊपर VIP चलती हैं। बैटरी टाइमिंग इसकी ज़बरदस्त है। तो आपको अनबॉक्स करके दिखाते हैं सेलफोन दिखने में किस तरह का है। तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो आपके सामने मैं मॉडल Realme 55 को अनबॉक्स कर रहा हूँ। तो अभी आपको दिखाता हूँ ये इसका जो ग्रीन कलर है यानी कि सब्ज़ कलर, ये किस तरह का है और उस सेट के अंदर की है ना जो मेन क्वालिटीज़ हैं वो भी आपको मैं अभी बताऊँगा इसी वीडियो के अंदर। तो वीडियो को एंड तक लाजमी देखिएगा और वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। तो ये लीजिए, हमने सेल फ़ोन का बॉक्स खोल लिया है। अभी हम आपको इसकी जो सी फर्दर एसेसरीज़ है और उसके बाद सेल फ़ोन का लुक है इसकी है ना कि कॉपीज़ वगैरह हैं, वारंटी। और तो ये है आपके सामने सब्ज़ कलर के अंदर Realme 55। ये लीजिए, खूबसूरत VIP इसका बैक कलर है। सब्ज़ कलर के अंदर है इसका, एक तो ब्लू कलर के अंदर होता है और एक ना सब्ज़ कलर यानी कि ग्रीन कलर के अंदर होता है। तो सेट खूबसूरत है। अभी आपको स्टार्ट करके ना इसको देना इसका इंटीरियर सॉफ्टवेयर दिखाते हैं। बाकी इसके अलावा मैं आपको फर्दर एसेसरीज़ दिखा देता हूँ। तो सेट के अंदर जो जनरली जो मैंने इसका रिव्यू किया है इसके मुताबिक सेट की बैटरी टाइमिंग बहुत अच्छी है। 5000 mAh की मैसिव बैटरी है। और इसके अलावा इसके अंदर जो 665 का स्नैपड्रैगन AI प्रोसेसर है। इसका जो डिस्प्ले है वो है 16.5 सेंटीमीटर मिनी ड्रॉप डिस्प्ले है इसका। अल्ट्रा वाइड क्वाड कैमरास हैं इसके। फ़ोन हमारे सामने अभी स्टार्ट हो चुका है। ये इसका ना चार्जर और इसकी डाटा केबल है। तो अभी हम फ़ोन को अभी है ना स्टार्ट हो चुके हैं। हम इसको सेटअप करके आपको दिखाते हैं इसके सॉफ्टवेयर का फ़र्स्ट लुक और आपको इसकी स्पेसिफिकेशन के बारे में मज़ीद तफसील से गाइड करते हैं। इसका सॉफ्टवेयर है और एंड्रॉयड वायरेशन के कौन सा है ये भी आपको अभी बताते हैं। चलो फ़ोन को अभी सेटअप कर लेते हैं। अभी आपको मैं इसको फ़ोन का बैक साइड ये भी दिखा रहा हूँ। इसकी बैक साइड की कहना कि कौन सी है, बैक पट्टी ये प्लास्टिक टाइप है और शाइन है उसके ऊपर। तो ग्रीन कलर 4 कैमरास विद फ्लैश लाइट। तो फर्दर जो है ना इसकी क्वालिटीज़ हैं वो भी आपके साथ डिस्कस करते हैं। 25,000 इसकी इनवाइस है और रियायत के साथ हम 23,500 रुपये का तकरीबन यहाँ पे चला रहे हैं। शॉप के ऊपर भी आप पूरे पाकिस्तान में किसी भी जगह से आपको 23,500 रुपये में ये मिल जाएगा। ये लीजिए, फ़ोन हमारे सामने सेटअप हो चुका है और सॉफ्टवेयर का फर्स्ट लुक आपके सामने है। तो सॉफ्टवेयर इसका जो सा खूबसूरत 9.0 वाला सॉफ्टवेयर है। कैमरे इसके ज़बरदस्त हैं। कैमरे के लिए आपको रिज़ल्ट दिखा रहा हूँ। इसका कैमरा के पिक्सल अच्छे हैं और फ्रंट कैमरा भी अभी आपके सामने में मैं इसका प्ले करूँगा। तो फ्रंट कैम बैक कैम दोनों ही ज़बरदस्त हैं। तो इसके अलावा इसका जो सॉफ्टवेयर का वर्जन है वो भी आपके सामने अभी मैं इंटीरियर 9 इसका एंड्रॉयड वायरेशन है। उम्मीद करता हूँ कि हमारी वीडियो आपको पसंद आई होगी और हमारा रिव्यू भी आपको ज़बरदस्त लगा। हमारी वीडियो आपको पसंद आई हो तो हमारी वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और अपनी दुआओं में हमें याद रखिएगा। अपना बहुत बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।